फ्रेंड्स, एमएस टेक्नो में आपका स्वागत है। आज है मेरे पास मेजू का M3 नोट। M3 नोट है, बिल्कुल रिटेल यूनिट है। ये 32 GB वाला वेरिएंट है जो कि मैंने अमेजोन से मंगाया है और आज ये डिलीवर हुआ है। बहुत टाइम लगा डिलीवर होने के लिए, फास्ट डिलीवरी इसमें अवेलेबल नहीं थी। तो सामने की तरफ देख रहे होंगे आपको M3 नोट लिखा जाता है। इधर की तरफ देख रहे होंगे आप राइट साइड पे तो मेजू की यहाँ ब्रांडिंग मिलती है और लेफ्ट साइड में भी आपको मेजू की ब्रांडिंग मिलती है। ऊपर नीचे आपको कुछ नहीं, बिल्कुल प्लेन में दिया जाता है। बैक साइड देख लेते हैं, बैक साइड क्या कुछ दिया गया है। तो बैक साइड की बात कर लेते हैं। बैक साइड में आपको एमआरपी दी गई है 9,999 जितने का ये मेरे को पड़ा है। 9,999 का ही मेरे को पड़ा है। मैन्युफैक्चर डेट दी गई है मई 2016 और कुछ एड्रेस लिख के गए हैं। तो अगर मेन स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं, कुछ यहाँ पर लिखी गई है, जैसे कि मॉडल नंबर लिखा गया है M681H मेजू M3 नोट। कलर ग्रे, डार्क ग्रे मंगाया मैंने। ये भी कैपेसिटी इसकी 32 GB है, मतलब 30 GB इसमें रोम है और 3 GB की इसमें रैम मिलती है आपको। और कुछ ऐसा WCDM है और 4G नेटवर्क भी सपोर्ट करता है। तो चलिए इसको बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। जैसे कि ये रिटेल यूनिट है तो इस पर पॉलीथीन लग रही है, पॉलीथीन मैं हटा देता हूँ। तो चलिए यहाँ पर हमने पॉलीथीन हटा दी है। बॉक्स के पीछे दो सील लग रही है, आप देख सकते होंगे। यहाँ पर दो सील लग रही है, इसको भी मैं खोल लेता हूँ। चलिए मैंने सील को ओपन कर दिया, अब मैं बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ। तो बॉक्स बहुत ही टाइट है। देखिए, सबसे पहले आपको मिलता है आपका मोबाइल फ़ोन, जो कि कुछ ऐसे आप निकाल सकते हैं। तो डार्क ग्रे कलर में मैंने मंगाया है ये। इसको साइड में रखता हूँ और बॉक्स के अंदर देखता हूँ क्या कुछ आपको मिलता है। यहाँ पर आपको आपका सिलेक्टर टूल मिल जाता है। अंदर आपको डॉक्यूमेंटेशन मिल जाती है कुछ, जो कि ये डॉक्यूमेंटेशन मिलती है आपको एक चार्जर मिल जाता है और आपको एक माइक्रो USB केबल मिल जाती है। फिर आप ईयरफोन की बात करते हो तो ईयरफोन के लिए आपको बिल्कुल एक चीज़ मिल जाती है यहाँ पर कि आपको ईयरफोन बिल्कुल नहीं मिलेंगे। तो आपको एक स्लॉट ऐसा मिल जाता है। तो चलिए चार्जर की एम्पियर रेटिंग देख लेते हैं। एम्पियर रेटिंग आपको क्या कुछ दी जाती है। तो चार्जर की एम्पियर रेटिंग की बात करें तो आपको 2 एम्प का चार्जर मिल जाता है। तो सब कुछ साइड में रखता हूँ चार्जर के साथ, अब मोबाइल पर मेन फोकस करता हूँ। तो ये आपका मेजू का M3 नोट कुछ ऐसा मिलता है। पीछे की पॉलीथीन में हटा देता हूँ। ये देखिए, पॉलीथीन मैंने हटा दिया और सामने की जो कवर है ये मैं लगा रखता हूँ। चलिए इसको बूट कर लेता हूँ इतने। तो एक वाइब्रेशन के साथ बूट हुआ और लिखा है मेजू। बैक साइड की बात कर लेते हैं, इतने फिजिकल ओवर की बात कर लेते हैं। फुली मेटेलिक बॉडी मिलती है आपको पीछे के लिए। यहाँ पर आपको आपका 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिल जाता है, फिर 2 टोन LED फ्लैश। नीचे की बात करते हो आपको सेल्फ एग्जीक्यूशन मिल जाता है। इससे नीचे की बात करते हो यहाँ पर आपको एक माइक्रोफोन के लिए ग्रिल मिल जाता है और एक आपको स्पीकर के लिए ग्रिल मिल जाता है। यहाँ पर आपको माइक्रो USB का पोर्ट मिलता है डाटा सिंकिंग और चार्जिंग के लिए। साइड की बात करता हूँ, मतलब राइट साइड की बात करता हूँ, तो ऊपर आपको वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाते हैं, अप एंड डाउन और पावर बटन उसके नीचे बिल्कुल मिल जाता है। और ऊपर की बात करते हो यहाँ पर आपको 3.5 mm का जैक मिल जाता है। यहाँ पर आप ईयरफोन से अपना आउटपुट पा सकते हैं। यहाँ पर आपको नॉइज कैंसलेशन सेंसर मिल जाते हैं। साइड की बात करते हो तो यहाँ पर आपको सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है, मतलब लेफ्ट साइड आपका सिम इजेक्टर टूल आपको मिलता है। चलिए मेजू आपको सेटअप कर लेते हैं जल्दी से। तो अगर लैंग्वेज की बात करते हो तो यहाँ पर आपको इंग्लिश मिलती है। इंग्लिश से मैं आगे बढ़ता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ, फिर एग्री करता हूँ टर्म्स एंड कंडीशन को, स्किप करता हूँ अपने वाईफाई को, कंप्लीट। तो ऐसा कुछ सिंपल सा प्रोसेस हुआ है इसमें बिल्कुल, और आपका मोबाइल जो है बूट हो गया है। तो चलिए रैम देख लेते हैं, आपको रैम कितनी मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा मैनेजमेंट मिल जाता है। यहाँ पर आपको साफ नहीं दिखाया जा रहा है कि रैम आपको कितनी यूजेबल मिल जाती है। चलिए अब जब दिखाई नहीं जा रहा है तो कुछ कैमरा देख लेते हैं हम, कैमरा कुछ आपको कैसा मिल जाता है। तो ये मेजू का बॉक्स है, इसका हम स्नैप ले लेते हैं। फ्लैश को मैं ऑफ में रखता हूँ। तो स्नैप बहुत ही फास्ट ले लिया इसने। ये देखिए, कुछ ऐसा आपको स्नैप मिलता है। तो ये थी मेरी क्विक अनबॉक्सिंग मेजू M3 नोट के लिए। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई जरूर से लाइक करिएगा मेरी वीडियो को, कमेंट करिएगा। अगर कोई भी सवाल कोई भी सुझाव होता है आपके लिए, मैं ज़रूर से रिप्लाई करूँगा। और इस वीडियो को ज़रूर से शेयर भी करिएगा। शेयर करेंगे तो मेरे चैनल को मदद मिलेगी, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे। प्लीज़ सब्सक्राइबर बढ़ाइए, आप भी सब्सक्राइब करिए चैनल को। आपके लिए ऐसी टेक्निकल वीडियो मैं लाते रहूँगा। तो बने रहिए मेरे साथ, बने रहिए मेरे चैनल के साथ।